अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद इजाज है। मैं सुजुकी हबीब मोटर पे एज ए टेक्निकल वाला काम करता हूं। आज हम आपको सुजुकी हबीब मोटर के चैनल पर खुशामदीद करते हैं। आज हम आपको बताने वाले हैं गाड़ी के अंदर ब्रेक ऑयल क्यों जरूरी होता है और इसको रिप्लेस करने के क्या फायदे हैं और रिप्लेस ना करने के क्या नुकसानात हैं। जो लोग अपनी गाड़ी का टाइम पे ब्रेक रिप्लेस नहीं करते, इससे ब्रेक मास्टर सिलेंडर को नुकसान हो सकता है, ब्रेक व्हील सिलेंडर को नुकसान हो सकता है। इससे ब्रेक परफॉर्मेंस में कमी आ सकती है, जो एक हादसे का सबब बन सकती है। इसलिए आपको चाहिए कि हर 10,000 किलोमीटर पे अपनी गाड़ी का ब्रेक ऑयल की इंस्पेक्शन करवाएं और रिप्लेस होने वाला है तो हमेशा के लिए सुजुकी का ब्रेक ऑयल यूज करें। शुक्रिया। Suzuki Habib Motors, ride with confidence.